अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिही व असहाबिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रियातिही व अहली बैतिही अजमईन अम्मा बाद قال الله تعالى في كلامه بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون صدق الله العظيم بزرگان محترم آج تراوی میں دو مدنی سورتیں بقیہ مکی سورتوں کو ہم نے سنا سورہ زاریات کا ما بقیہ آیتیں اسی طرح سورہ طور مکمل سورہ نجم سورہ قمر سورہ رحمان سورہ واقعہ اور سورہ حدید کی آیتوں کو ہم نے سنا یہ سورتیں بار بار ہم نمازوں میں بھی سنتے ہیں کیونکہ قرات کی سنتوں میں سے یہ ہے کہ فجر اور ظہر میں طوال مفصل جو سورہ حجرات سے سورہ انشقاق تک ہے ان سورتوں کو پڑھنا مسنون ہے یعنی اکثر ان سورتوں کو پڑھیں کبھی کبھار دوسری سورتوں کو بھی پڑھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اسی طرح عصر اور عشاء میں اوساط مفصل اس کی بات سے یعنی سورہ بروج سے سورہ لم یکن تک سورہ متففین تک کی سورتوں کو پڑھنا مسنون ہے اسی طرح مغرب میں سورہ زلزال سے سورہ ناس تک کی سورتوں کو پڑھنا مسنون ہے یہ سورتیں نمازوں میں بھی ہم بار بار سنتے رہتے ہیں ان سورتوں کے اندر آخرت کے مضامین کو واضح کیا گیا اسی طرح قیامت کی نشانیاں وحدانیت کا تذکرہ ساری چیزوں کو بتایا گیا اعمال کے بارے میں زیادہ بحث نہیں کیا گیا اصل عقیدے کی مضبوطی جو ایمان کی مضبوطی کے لیے بنیادی چیز ہے انہی کو ان سورتوں میں بتایا گیا سورہ زاریات مکی سورت ہے اس کی ابتدا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے سے آج ہم نے سنا فما خطبکم خطبہ کا معنی حال کیا حال ہے جو پوچھتے ہیں ہم اصل ہوا یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر میں اپنی بیوی سارا کے ساتھ تھے دو نوجوان قسم کے آدمی بہت خوبصورت شکل میں آئے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مہمان نواز تھے اس زمانے میں مہمان نوازی کا عام رواج تھا بلکہ اس زمانوں میں لاڈجوں کا ہوٹلوں کا نظام نہیں تھا لوگ گھروں کو لے جاتے تھے اور گھروں کو بھی اسی طرح بناتے تھے کہ مہمان کو ٹھہرایا جائے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تو مہمان کے بغیر کھاتے بھی نہیں تھے بہت مہمان نوازی ان کی شہرت پائی ہوئی ہے جب مہمان آئے ان کے سامنے بھنا ہوا گوشت کو لا کر رکھا بِعِجْلٍ سَلِيم کا لفظ آتا ہے سمین کہتے ہیں بھنے ہوئے تلے ہوئے گوشت کو عجل کہتے ہیں بچڑے کا بچنے گائیں جو بڑے جانور ہوتے ہیں گائیں بیل وغیرہ اس کا بچہ بچڑا کہتے ہیں اس گوشت کو لا کر رکھا اب یہ لوگ کھانے کے لیے تیار نہیں ہوئے اس زمانے میں دشمن کے گھر میں آدمی نہیں کھاتا تھا یا کسی سے دشمنی کرنے کے لیے آیا ہے اس کے گھر میں پانی بھی نہیں پیتا تھا اس زمانے کا رواج تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو احساس ہوا یہ کوئی دشمن تو نہیں ہے کسی غلط نیت سے تو نہیں آئے ہیں جیسے ہی خوف کو محسوس کیا ان لوگوں نے اپنے آپ کے بارے میں تعارف کیا کہ ہم انسان نہیں ہیں انسانی شکل میں فرشتے آئے ہیں ہم فرشتے آئے ہیں آپ کو یہ خوشخبری دینے کے لیے آئے ہیں یہ خوشخبری یہ ہے کہ آپ باپ بننے والے ہیں یعنی ایک تو خوشخبری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس سے پہلے مل گئی تھی وہ ہاجرہ سے تھا اسی طرح پہلی بیوی دوسری بیوی ہاجرہ سے پہلا بیٹا اسماعیل پیدا ہوئے
ये जो पहली बीवी सारा रजी अल्लाह ताला अन्हा थी, ये भी बूढ़ी हो गई थी, बांझ हो गई थी। ये बात जब सुनी, सारा भी वहीं करीब पर थी, तो शर्म की वजह से पेशानी पर हाथ रख ली और कहने लगी, मुझे बच्चा पैदा होगा जबकि मैं बूढ़ी हो गई हूँ, बांझ हो गई हूँ, बज़ाहिर कोई सलाहियत मेरे अंदर नहीं है। जब ये बात उनके सामने रखा, उन फरिश्तों के सामने, उन्होंने कहा ये अल्लाह का हुक्म है, हमने सुना दिया। बाद में वो हामिला हुई, उनसे जो बच्चा पैदा हुआ वही हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम है, उन्हीं से उनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, उनके बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम, लंबा बनू इसराइल का सिलसिला वहीं से चला है। फिर कहा कि हमारे आने का एक दूसरा मकसद, आपके करीब में जो बस्ती है, मुल्क शाम का वाकया है, आपके करीब में जो बस्ती है उस बस्ती को हलाक करने के लिए आए। फौरन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, वहाँ तो नेक आदमी हज़रत लूत हैं, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रिश्तेदार होते हैं, भतीजे के वास्ता पड़ता है। तो उन्होंने कहा वहाँ तो लूत हैं, कहा कि हम लूत अलैहिस्सलाम को, उन पर जो ईमान लाए उनको बचा लेंगे, उनको बचा लेंगे, उनकी बीवी हलाक होने वालों में से है, इसलिए कि वो उनकी बीवी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाई थी। ये बातें जो हुई, अल्लाह ताला ने सूरह ज़ारियात में उसका तस्किरा किया है। और ज़ारियात का माना ज़र्रों के है, हवा जब चलती है, धूल उड़ता है, जर्रे उड़ते हैं, अल्लाह हवाओं की कसम खाता है, कसम खाते हुए कहता है उड़ते गुबार की कसम, उड़ते जर्रों की कसम। उस मुनासिबत से ज़ारियात नाम रखा गया। खैर ये फरिश्ते यहाँ ये बातचीत करके लूत अलैहिस्सलाम के घर गए। वहाँ की जो कौम थी, लूत अलैहिस्सलाम जिस कौम में भेजे गए, फरमा बरदार बहुत कम हुए ईमान लाने वाले, अक्सर कौम नाफरमान थी और गंदी गंदी कामों में, जिंस परस्ती में, और इसी तरह मजमे में बेहयाई में करना, और इसी तरह दूसरे गलत कामों में बुत परस्ती में लगी हुई थी। जब ये लोग उनके घर पहुँचे तो नौजवान को देखकर गंदे किस्म के लोग लूत अलैहिस्सलाम के घर आ गए। लूत अलैहिस्सलाम भी इसी तरह डरे क्योंकि इंसानी शक्ल में आए हैं। उनसे भी कहा कि हम फरिश्ते हैं, वो हमारे करीब भी नहीं आ सकेंगे। चुनाचे फरिश्तों ने हाथ फेरा, जो लोग आए थे उनकी आंखें अंधे हो गए। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने ईमान वालों को लेकर, ईमान लाने वाले चंद थे, उनमें उनकी बेटियां भी ईमान लाई थी, बीवी ईमान नहीं लाई थी, बीवी को छोड़कर रात के अंधेरे में अब कौम से निकल गए, कौम से अपनी बस्ती को छोड़कर निकल गए। जैसे ही ये लोग बस्ती से पार हुए, निकले, अल्लाह ताला उस बस्ती को पलट दिया। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपने पर से उस बस्ती को उठाए, ऊपर ले जाकर पलट दी, और फिर उस पर पत्थरों की बारिश की गई। अल्लाह ताला का गुस्सा, गज़ब आया। इसका तस्किरा सूरह ज़ारियात में भी आया है, इशारतन अल्लाह ताला ने फरमाया है। सूरह नजम की आयतों को हमने सुना, उससे पहले सूरह तूर की आयतों को सुना। तूर एक मुकद्दस मकाम है जहाँ पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात की तख्तियाँ दी थी। तख्तियों से मुराद उस ज़माने में पेपर का निज़ाम नहीं था, तख्तियों में, पत्तों में, चमड़ों में लिखने का रिवाज था। तौरात पूरा का पूरा अल्लाह ने एक ही वक्त में दे दिया था। कुरान थोड़ा थोड़ा उतरा है, लेकिन तौरात के सारे मजामीन, सारी सूरतें अल्लाह ने तूर में बुलाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक साथ दे दिया। तूर चूँकि बहुत मुकद्दस जगह है, अल्लाह की तजल्ली हुई है, आज भी यहूद के यहाँ तूर का बहुत बड़ा मकाम है। यानी तूर मुल्क शाम के इलाके में एक बड़ा पहाड़ है, यानी और पहाड़ों के एतबार से देखा जाए बहुत छोटा पहाड़ है, लेकिन मकाम मर्तबे के एतबार से उस पहाड़ की अहमियत है। अल्लाह की तजल्ली उस जगह हुई थी। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कलाम किया था,
तौरात अल्लाह ताला ने वहीं दिया था, अल्लाह ने तूर का तस्किरा किया, उस एतिबार से सूरत का नाम तूर रखा गया। इस सूरत में और मजामीन के साथ साथ बैत मामूर का भी तस्किरा है। बैत मामूर आबाद घर को कहते हैं। जिस तरह काबतुल्लाह है इंसानों की इबादत के लिए, अल्लाह ताला ने रुए ज़मीन में सबसे पहला हिस्सा जो बुलबुले की शक्ल में पानी से जाहिर हुआ वही काबा है। उसी के ऊपर सातवें आसमान में अल्लाह ने एक घर बनाए रखा है जिसे बैत मामूर कहते हैं, आबाद घर कहते हैं। हजारों फरिश्ते उसका तवाफ करते, इतने फरिश्ते ही एक मरतबा तवाफ करने के बाद फिर से उनको कभी मौका नहीं मिलता है। उसी बैत मामूर के ऊपर अल्लाह का अर्श है, गोया अल्लाह के अर्श के नीचे बैत मामूर है, बैत मामूर के नीचे दुनिया में बैतुल्लाह है। अल्लाह की रहमत, अल्लाह की तजल्ली अर्श से बैत मामूर पर, फिर बैत मामूर से काबतुल्लाह में उतरती है, फिर काबतुल्लाह से दुनिया के मस्जिदों में तकसीम होती है, फिर मस्जिदों से मोहल्ले में अल्लाह की रहमतें पहुंचती है। मस्जिद को आबाद करेंगे तो हमारे घरें आबाद रहेंगी, मस्जिद की दुआएं मिलेगी, चैन सुकून राहत मिलेगा। इसी तरह अल्लाह ताला मकसद असली को बयान किया है, वमा कलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने इंसान और जिन को सिर्फ इबादत के लिए पैदा फरमाए। मखलूकात तो बेशुमार अल्लाह ने बनाई ही, दरख्तों के एक मखलूकात है, जानवरों के मखलूकात हैं, परिंदों के मखलूकात हैं, यानि उसके अंदर हजारों किस्में मिलेंगी। समंदर के अंदर कितने मखलूक अल्लाह ताला ने बनाए हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ दो मुकल्लफ मखलूक है, एक इंसान दूसरा जिन। ये दो मखलूक को अल्लाह ने इबादत के लिए बनाया है, मकसद के साथ भेजा है। इन्हीं दो मखलूक के लिए क़ियामत है, यानी क़ियामत के बाद जो आखिरत का मरहला है, जन्नत, जन्नत की नियामतें फरमा बरदारों के लिए, नाफरमानों के लिए अजाब, अल्लाह का पकड़, सारी चीज़ें इन्हीं दो मखलूक के लिए है। सूरह रहमान के अंदर भी इंसानों के तस्किरे के साथ साथ अल्लाह ताला ने जिन्नात के तस्किरा का भी वाज़े तौर पर इशारा किया है। तो जिन्नात भी मुकल्लफ मखलूक में से हैं, फ़र्क यह है कि वो हमारे नज़रों से ओझल हैं, हमारे नज़रों में नहीं आते, नजर नहीं आते, लेकिन अल्लाह ने उनको भी इबादत के लिए पैदा किया है। लेकिन इंसानों में जो नबी होते हैं, जिन्नातों के लिए भी वही नबी होते हैं। इन्हें जिन्नात के लिए अल्लाह अलग से नबी नहीं भेजता, जिस जमाने में जिस इलाके में नबी भेजे जाते हैं उस इलाके में रहने वाले जिन्नात से उनका भी उस नबी का ताल्लुक होता है। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नात से जो बात किए हैं, अल्लाह के नबी के हाथ में इस्लाम की बैत किए हैं, वो सारा किस्सा सूरह जिन के अंदर इसी तरह दूसरी जगहों पर अल्लाह ताला ने वजाहत किया है। और आगे हमने सूरह नजम की आयतों को सुना। नजम तारे को कहते हैं, स्टार को कहते हैं। तारे इतने बड़े बड़े हैं, अल्लाह ताला जिस चीज़ की कसम खाता है उसकी कुछ अहमियत होगी। देखने में तो तारे स्टार मामूली छोटे मालूम होते हैं, लेकिन बहुत दूर होने की वजह से बहुत छोटे नज़र आते हैं। वरना ये दुनिया जितना बड़ा है उससे बहुत बहुत बड़े एक एक स्टार, बल्कि सूरज दुनिया से बहुत बड़ा है, सूरज से भी बहुत बड़े तारे हैं, लेकिन दूरी की वजह से हमें छोटे नजर आते हैं। अल्लाह ने तारों की कसम खाया है। सूरह नजम के अंदर भी आखिरत के मनाजिर हैं, तौहीद का, वहदानियत का तस्किरा अल्लाह ताला ने बयान किया है। सूरह नजम की खसूसियत ये है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले सजदे की आयत इसी सूरत में उतारा। अगरचे तरतीब कुरान के एतिबार से हमने कई सजदे की आयत को सुन लिया, कर लिया, लेकिन कुरान जो उतरा है उतरने के एतिबार से, नुजूल के एतिबार से, तरतीब में जैसे अलग सबसे पहले अलग की आयतें, मुजम्मिल मुद्दसिर की आयतें उतरी, वो जो नुजूली तरतीब में सबसे पहले सजदा का जो हुक्म मिला, सजदा की जो आयत उतरी मक्की दौर के अंदर ही इसी सूरह नजम के अंदर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजमे के सामने सजदा की आयत पढ़े, उस मजमे में मुसलमान के साथ गैर भी थे, गैर भी मुतासिर होकर
सजदे में गिर पड़े। अरबी जबान था, वो लोग भी अरबी समझने वाले थे, लेकिन एक काफिर जो सजदा नहीं किया, मुट्ठी भर मट्ठी लेकर पेशानी में लगा कर कहा कि मेरे लिए काफी है, यानी घमंड किया, अपने आप को बड़ा समझा। आखिर वो बदर की लड़ाई में काफिरों के तरफ से आया था, जहन्नम रसीद हुआ। खैर, सूरह नजम के अंदर सजदा का तस्किरा आया है। सजदा की पहली आयत इसी में नुजूल के एतिबार से है, और सूरह नजम में मेराज का वाकिया को अल्लाह ने वाजे किया है, और जगह पर भी है। सूरह इसरा के अंदर भी अल्लाह ताला ने बयान किया है, यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में गए तो अल्लाह के अर्श के करीब में सिदरतुल मुंतहा के पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। उससे पहले दुनिया में भी मुलाकात हुई थी, वही आकर लेकर गए थे, फिर वहां पर भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपनी असली शक्ल में देखा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत, कुव्वत, उनकी फरमा बरदारी वगैरह का सूरह नजम के अंदर अल्लाह ताला तस्किरा किया है। सूरह कमर, जैसे चांद का, सितारों का तस्किरा आया, बाद ही चांद का तस्किरा भी आ गया। वक्त रबतिस्सा, कयामत करीब आ गई। वन शक्कल कमर, चांद दो टुकड़ा हो गया, यानी चांद फट गया। ये मक्की दौर का वाकिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनकर 4-5 साल ही हुआ है, 4 नबूवत 5 नबूवत के दरमियान में शक्के कमर का वाकया पेश आया। अल्लाह ताला इसे कयामत की निशानियों में साबित करता है, कयामत की निशानियों में मिला रहा है, यानी कयामत करीब आ गई। कुरान का नुजूल होकर 1400 साल हो गया है, उस वक्त जो बात थी कयामत करीब आ गई, आज भी हम वही बात कह रहे हैं कि कयामत करीब है। ना जाने वो करीब 10 साल में है या 100 साल में है या 1000 साल में है, अल्लाह ही के इल्म में है, अल्लाह के अलावा किसी को मालूम नहीं। आखिरत की जो लंबी जिंदगी है, ख़त्म ना होने वाली जिंदगी है, उस जिंदगी के मुकाबले में ये दुनिया की जिंदगी अगर 6000 साल की हो जाए, बहुत मुख्तसर जिंदगी, बहुत करीब की जिंदगी है। तो आखिरत की जिंदगी इतनी बड़ी जिंदगी है, ये पूरी दुनिया की जिंदगी मुख्तसर जिंदगी है। उस एतिबार से जब भी कयामत आए, आखिरत की दिनों के एतिबार से देखा जाए तो बहुत करीब होगा। अल्लाह के नबी मक्की दौर में एक मर्तबा मीना के मैदान पर थे। कुफार के बड़े बड़े सरदार जैसे अबू जहल, उतबा, शैबा, जो बड़े बड़े सरदार कहलाए जाते थे, वो थे अल्लाह के नबी, मौका मिलता तो इस्लाम की दावत पेश करते थे। हस्बे मामूल इस्लाम की दावत पेश किए। वो 14वीं रात थी, चांद अपने पूरे शबाब के साथ आसमान पर रौनक था। अल्लाह के नबी जब दावत दिए तो इन लोगों ने मजाक से कहा, एक नामुमकिन बात को कहा कि अगर तू सच्चा नबी है तो चांद को 2 टुकड़ा करके दिखा दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया, चांद की तरफ इशारा करो। यहाँ ये जानना है, नबी जब चाहे मौजिज़ा दिखा नहीं सकते, इसी तरह वली जब चाहे करामत जाहिर नहीं कर सकते। नबी मौजिज़ा के दिखाने में, वली करामत के जाहिर करने में अल्लाह के हुक्म के मोहताज होते हैं। अल्लाह कभी कभार ऐसी चीज़ों को जाहिर कर देता है। तो अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की तरफ इशारा किया। चांद 2 टुकड़ा होकर, अरब में खासकर आप मीना वगैरह में देखेंगे, बहुत तरफ पहाड़ी पहाड़ है, पहाड़ के इस तरफ एक टुकड़ा गया, दूसरा तरफ एक गया थोड़ी देर के लिए। अब अल्लाह के नबी ने कहा, देखो मैं गवाही दो मेरे नबी होने की, तुम्हारे मुतालबे के मुताबिक चांद 2 टुकड़ा हो गया है। जिसे हिदायत नहीं होती है, नबी को देखकर, जमाने को पाकर, मौजिज़ा देखकर भी हिदायत नहीं मिलती है। तो उन्होंने कहा, नऊज़ुबिल्लाह, मोहम्मद तू तो झूठा है, जादूगर है, कि तेरी जादूगरी आसमान पर चलती है। जादूगरी का अमल नज़र बंद होता है। उस लोगों ने कहा कि हम काफिले वालों से, कबीले वालों से पूछेंगे, दूर से आने वालों से, क्या उनको भी ये चीज़ें नज़र आया। खैर, इस तरह मजाक कर दिया, ईमान नहीं लाए। उसी वाकये के मौके पर केरला का एक राजा थे मलेबार में, वो अपने अहलिया के साथ या घर वालों के साथ, उस जमाने में अंधेरा ही अंधेरा होता था,
क्योंकि उस जमाने में बिजली का वजूद ही नहीं था। चौदहवीं रात वगैरह में लोग मैदानों में होते थे, प्रोग्राम करते थे। ये बादशाह देखा कि चांद दो टुकड़ा हुआ तो फौरन तहकीक किया। मलेबार यानी केरला और अरब का गहरा ताल्लुक बहुत पुराना है। इस्लाम से पहले भी अरब लोग केरला को आते थे, हिंदुस्तान आने के लिए वही सबब बनता था, क्योंकि दोनों साहिली इलाका है। उस जमाने में जहाज तो था, एयरप्लेन नहीं था, जहाज तो था, तो पानी के रास्ते से आना जाना होता था। तहकीक करने पर अरब लोगों ने कहा, हाँ ये वाकया हमारे इलाके में एक नबी ने करके दिखाया। अब बादशाह को जज्बा आया, अल्लाह ने ईमान की तौफीक देना चाहा, तो वो तहकीक करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए निकले। अल्लाह के नबी पर ईमान लाकर यकीन को मजबूत करके जो लोग आए थे, तो बाज रिवायत में है कि अल्लाह के नबी से मुलाकात करके वापसी में इंतकाल हो गए, बाज रिवायत में है कि जाते हुए इंतकाल हो गए। उम्मान के रास्ते से अरब को जाना था, उम्मान मस्कट जिसे कहते हैं, उस इलाके में वो अल्लाह के प्यारे हो गए। तो इस्लाम सबसे पहले केरला में आया, वो बादशाह मुसलमान होने वाले बने, अल्लाह ने उनको ये सआदत अता की। तो उनके इस्लाम के लिए सबब यही शक्के कमर चांद का दो टुकड़ा होना वाला वाकया बना। तो ये भी मक्की सूरत है, इसके अंदर भी अल्लाह ताला आखिरत के मनाजिर की तस्वीर कशी की है, आखिरत के मनाजिर को बताया है। इसी तरह सूरे रहमान, सूरे वाकिया, इन दोनों सूरतों के अंदर भी अल्लाह ताला खास खास तस्किरे के साथ, सूरे रहमान में नियामतों का तस्किरा है। कुरान पाक के अंदर बास सूरतों के ख़त्म पर या बास मकसूद आयतों पर दुआ पढ़ना मसनून है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ पढ़ते थे, खासकर इनफरादी ताली देने तिलावत के मौके पर, नमाज के खारिज। नमाज में भी जायज़ है, लेकिन नफिल वगैरह में गुंजाइश मिलती है, फराइज़ के अंदर अहतमाम ना किया जाए। इनफरादी तालीम के मौके पर इन दुआओं को पढ़ने का अहतमाम करना है। मसलन अल्लाह के नबी सब्बिहिस्म रब्बिकल आला पढ़ने के बाद कहते थे सुबहान रब्बियल आला, उसके बाद अल्लज़ी खलक़, वहाँ से पढ़ना है। इसी तरह सूरह तीन के ख़त्म पर यानी वह तीन के ख़त्म पर अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन, क्या मैं हाकिमों का हाकिम नहीं हूँ? सवाल है, जवाब में बला कहना, क्यों नहीं? बला और रब्बिना, बला क्यों नहीं है? हमारे रब तू हाकिमों का हाकिम है, तो उसके जवाब में बला कहना मसनून है, सुन्नत है। इसी तरह सूरह रहमान में फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान, यानी ए इंसो जिन, तुम अल्लाह की नियामतों में से कौन कौन सी नियामतों को झुटलाओगे? फबी अय्यी, अय्यी का माना कौन से, आला नियामतों, फबी अय्या लाई रब्बी कुमा, कुमा में जो तस्निया का सीगा है वो उससे मुराद इंसान और जिन है। अपने रब की कौन कौन सी नियामतों को तुम झुटलाओगे? तो फौरन बंदा कहता है ला नुकज्जिबु बिशैइन मिन रब्बिना वलकल हम, ऐ अल्लाह तेरी नियामतों में से हम किसी का इनकार नहीं करते, तमाम तारीफें तेरे लिए ही है। असल हुआ ये, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सहाबा के दरमियान सूरह रहमान तिलावत किए। सूरह रहमान में नियामतों के तस्किरे के बाद ये आयत आती है। बार बार किसी आयत का तस्किरा होता है उस चीज़ की अहमियत को बताना होता है। जिस तरह नियामतें अलग अलग हैं, बास जगह जहन्नम के तस्किरे के बाद ये आयत आया है। ये है कि अल्लाह ने ईमान दिया, ईमान बनाने का मौका दिया, जहन्नम से बच जाना भी अल्लाह की बहुत बड़ी नियामत है। जहन्नम से बच जाना और उसकी तैयारी में लगना भी बहुत बड़ी नियामत है। सहाबा खामोशी के साथ सुने तो अल्लाह के नबी ने कहा यही सूरा मैंने जिन्नात के दरमियान में पढ़ा, तो जिन्नात ने जब जब भी मैं फबी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज्जिबान कहा, तो उन लोगों ने यानी जिन्नात ने कहा ला नुकज्जिबु बिशैइन मिन रब्बिना वलकल हम्द, ऐ अल्लाह हम तेरी नियामतों में से किसी चीज़ का इनकार नहीं करते। गोया कि अल्लाह के नबी ने इस दुआ को पढ़ने की तरगीब दी। इसी तरह सूरह वाकिया
खास कर जन्नत और जहन्नम के तस्किरे को अल्लाह ने खोल खोल कर सूरे वाकिया के अंदर बयान किया है। सूरे वाकिया की खसूसियत ये रिस्क की तंगी को अल्लाह ताला इसके पढ़ने वालों को दूर करता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला की रिवायत है, जो मगरिब के बाद सूरे वाकिया को पढ़ते ही उस घर के अंदर फाका नहीं आता, परेशानी नहीं आती, रिस्क का मसला अल्लाह ताला आसानी से हल कर देता है। बहुत अहम सूरतों में इसको शुमार किया गया है। खासकर जन्नत जहन्नम का नक्शा अल्लाह ताला ने इस सूरत में वाज़े किया है। आखिर में हमने सूरे हदीद की आयतों को सुना। हदीद का माना लोहे के, हदीद का माना लोहे के हैं। लोहा बहुत अहम चीज़ है, आप जहाँ भी जाएंगे लोहा आपको मिल जाएगा। हमारे ऊपर छत है और आसपास में जो दरवाजे के करीब लगे हुए बीमे हैं, सब पर कंबी है, लोहा लगा हुआ है, छत के अंदर बीम के अंदर लोहा है। उस ज़माने में भी लोहा बहुत काम आता था, जंगें होती थी, तलवार और इसी तरह नेज़ा लोहे से बनते थे। लोहा एक बहुत अहम चीज़ है और हदीद का एक माना तेज के भी आता है, क्योंकि लोहा भी तेज चीज़ों में से होता है। तो अल्लाह ने लोहे का तस्किरा किया कि हमने लोहा को उतारा, उसके अंदर बहुत से फ़ायदे हैं, उसके अंदर जंग वगैरह के लिए इस्तेमाल होने वाले हथियार बयान बताए बनाते हैं, तो उस मुनासिबत से उस सूरत का नाम हदीद रखा गया। तो ये सूरतों का मुख्तसर खुलासा बता दिया गया, वरना और भी बहुत से अहम अहम आयतें थी। वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र फहल बिमुद्दकिर, अल्लाह बार बार पूछता है हमने कुरान को आसान कर दिया, है कोई याद करने वाला, है कोई समझने वाला। बार बार अहमियत को बताने के लिए मैंने मफहूम समझे, माना समझे, अल्फाज को समझे, सीखें, अलग अलग जो आया है वलकद यस्सरना, हर जगह आसानी के, आसान का लफ्ज लाया है। कुरान आसान कलाम है, अल्लाह हमारे लिए आसान फरमाए। आज दूसरा ताकरात है, ताकरात का माना क्या है, आज भी लैलतुल कद्र हो सकता है। 27वीं रात मुतय्यन नहीं है, इन पांच रातों में से एक रात हज़ार महीनों से बेहतर है, जिसे हम लैलतुल कद्र कहते हैं, जिसमें अल्लाह ताला तकदीरी फैसले करते हैं। आज का रात भी, आज की रात भी लैलतुल कद्र होने का खास एहतमाम इम्कान है, तो इसलिए आज की रात की भी कदर करें। एक रात तो हमारा चला गया, आज दूसरा है, और अल्लाह ताला तौफीक दे आगे तीन ताक रातें हमें मिलने वाली हैं, तो इन रातों की कदर करेंगे। इन रातों को इबादत के ज़रिए, जिक्र असकार के ज़रिए से हम गुजारेंगे, गुनाहों से बचकर गुजारेंगे। अगर उस रात के अंदर लैलतुल कद्र मिल जाएगा तो बहुत बड़ा खैर हमारे लिए हो जाएगा। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से रमज़ानुल मुबारक के बरकात से मालामाल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني، لا اله الا الله، استغفر الله، اسالك الجنة وأعوذ بك من النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده